बेबी को डॉक्टर के पास कब लेके जाएं? सर्दी खांसी की वजह से अगर बच्चा सो नहीं पा रहा है तो आप उसे डॉक्टर के पास जरूर लेके जाएं। 1 हफ्ते तक भी अगर बेबी की सर्दी खांसी कम नहीं हो रही है या फिर आपने काफी घरेलू उपाय ट्राई किए जो बेबी पे बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं या घरेलू उपाय का बेबी पर कुछ भी असर नहीं हो रहा है, तो भी आप ज्यादा वेट ना करें और बेबी को तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं। आई होप कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।